Realme P4 5G मोबाइल का ऑर्डर किया था जो डिलीवरी भाई ने लाया है आज। और आपके सामने ये डिलीवरी भाई ओपन कर रहे हैं। अभी वो स्कैन किए हैं क्यूआर कोड को और देखिए ये ओपन कर रहे हैं। Realme P4 5G मोबाइल है और इसका लुक आप देखिएगा तो बहुत मस्त है। देखिए वो ओपन कर रहे हैं। ये आजकल जो है ना मोबाइल खोल कर दिखाने का सिस्टम बना दिया गया है और ये मैं फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया हूँ और आप चाहें तो आप भी ऑर्डर कर सकते हैं। देखिए भाई कैसा इसका लुक है, वाकई में बड़ी मस्त दिख रहा है। आप भी ऑर्डर करिए और आपको भी ऐसे वीडियो चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए।